बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बार फिर हाजिर है एक नई वीडियो के साथ। आज इस वीडियो में हम आप लोगों को सिखाने वाले हैं कि जब कभी एक स्प्लिट यूनिट के आउटडोर यूनिट के अंदर प्रॉब्लम्स होती है, यानी इन शॉर्ट आपको कैसे पता चले कि उसका कंप्रेसर जो है वो वर्किंग के लायक है या नहीं। क्योंकि अगर कंप्रेसर वर्किंग के लायक नहीं होगा और आप इसमें गेस चार्ज करेंगे तो परफॉर्मेंस डल रहेगी, कूलिंग उसकी बेहतर नहीं रहेगी। तो हम कैसे पता लगाएं? तो आज इस वीडियो में हम ये चीज़ को डिस्कस करेंगे। कोशिश करूँगा कि शॉर्ट वीडियो बने और आपको पूरी तफसील से बात समझ आ जाए कि हम क्या दिखाना चाहते हैं। देखें, सबसे पहले यहाँ पर दिखाओ, देखें ये एक वॉल हमने जो है निकाल के रखा हुआ है। ये वॉल है स्प्लिट का, सक्शन लाइन का, और ये एक वॉल जो है हमने इसको कट किया है। तो ये वॉल जो है जैसे ही सिस्टम हमारा ऑन होता है तो हमें ये चेक करना होता है कि यहाँ पर इसको बटन को पुश करते हैं। जैसे ही आप इस वॉल को पुश कर देंगे तो यहाँ पर ये सक करना शुरू कर देता है और यहाँ से प्रेशर फेंकना शुरू कर देता है। लेकिन हमें ये चेक करना है कि कहीं ये कंप्रेसर हमारा बैक तो नहीं मार रहा। अगर ये बैक मार रहा है तो ऐसी सूरत में हमको कंप्रेसर को ऑयल पिलाना पड़ता है। ऑयल पिलाने का क्या तरीका है वो भी मैं आपको सिखाऊंगा, लेकिन पहले हम चेक करते हैं कि ये बैक मार रहा है कि नहीं मार रहा है। तो पहले हम इस चीज़ को चेक कर लेते हैं। ये कंप्रेसर का तार हमने कनेक्ट कर दिया है। अब इसको चला के देखते हैं कि क्या एम्पेयर ले रहा है और किस तरह चल रहा है। एम्पेयर मीटर दो। तो एक एक चीज़ के बारे में आपको गाइड किया जाएगा कि किस तरीके से काम किया जाता है, ताकि तफसील से आपको समझ में आ जाए, ज़्यादा डिटेल में हम जाएँ, ताकि शॉर्टली आपको हर चीज़ के बारे में नॉलेज हो जाए कि कंप्रेसर को किस तरह चेक किया जाता है। ये देखें, फर्स्ट ऑफ ऑल हमने एम्पेयर मीटर को कनेक्ट कर दिया इसकी मेन लाइन के अंदर। जो लाइन कंप्रेसर के साथ कनेक्ट हो रही है हमने उसके साथ इसको कनेक्ट करके रख दिया। अब हमारे एम्पेयर मीटर के अंदर हम इसकी रीडिंग को मेजर करेंगे कि रीडिंग क्या आ रही है। अभी नॉर्मली सिर्फ आप लोगों को नज़र आ जाए इसलिए हमने बिल्कुल प्रॉपर तरीके से इसको निकाल के रखा है, ताकि XYZ आपको हर चीज़ नज़र आ जाए, हर चीज़ आपको नज़र आ जाए। अब हम इसको ऑन करते हैं और देखते हैं ये सिस्टम हमारा बैक कर रहा है कि नहीं। रोशनी छोड़ो बेटा, यहाँ से मोहसिन हटो। अब इसको चेक करेंगे। यहाँ पर हमको क्या करना है, बैक चेक करना है, और यहाँ से हम इसको, ये जो दूसरा वाल मैंने ओपन करके रखा है, हम इसके प्रेशर को यहाँ से होल्ड करेंगे। तो अगर यहाँ से बैक सिस्टम बंद करने के बाद अगर यहाँ से प्रेशर रिलीज़ हो रहा होगा तो इसका मतलब कंप्रेसर बैक मार रहा है, इसको ऑयल डालने की ज़रूरत होगी। तो हम ये चेक करते हैं आपके सामने। बटन नहीं दबाना, देख बन रही है ना, सही है। देखें, यहाँ से कंप्रेसर ने प्रेशर फेंकना शुरू कर दिया है। ये इस जगह आपको डिस्टर्ब होने की ज़रूरत नहीं है, ये वाल लगा हुआ होता है, लेकिन इस पर फ़िलहाल मैंने वाल को निकाल के रखा है। अब ये जहाँ से प्रेशर रिलीज़ कर रहा है इसको यहाँ पर हम पुश कर देंगे। जैसे ही आपने पुश करके रखा, जब वो तो बंद कर दो, बंद कर दो, मुझे भी दो। आपको अंगूठे की मदद से प्रेशर को होल्ड कर लेना है। जैसे ही प्रेशर को आप होल्ड कर देंगे, मुझे भी लो, थोड़ा सा, जैसे ही प्रेशर को आप होल्ड करेंगे तो यहाँ से बैक नहीं आना चाहिए। ये सक्शन भी कर रहा है। सिस्टम हमने ऑफ कर दिया। सिस्टम ऑफ होने के बाद यहाँ से बैक नहीं आना चाहिए। अगर ये बैक आ जाता है तो इसका मतलब हमें इसमें ऑयल डालने की ज़रूरत है। आप ऑयल डालेंगे, आपका कंप्रेसर वैसे ही परफॉर्मेंस करेगा जैसे उसको करना चाहिए। ये देखें, सक्शन से कितनी ताकत से ये बैक कर रहा है। इसका मतलब ये हो गया कि जब आपका आपने खुद देख लिया, आ रहा हूँ मैं, जब कभी सक्शन लाइन से बैक करेगा सिस्टम को ऑफ करने के बाद, तो इसका मतलब यही है कि जब आप उसको कूलिंग में गैस चार्ज करेंगे तो वो परफॉर्मेंस उसकी वैसी नहीं रहेगी जैसी आप चाहते हैं। और पॉसिबिलिटी है कि वो ज़्यादातर एम्पेयर डाउन कर दे या एम्पेयर बहुत ज़्यादा अबव कर दे, जिसकी वजह से ओवरलोड होगा और कंप्रेसर ख़राब होने के चांसेस होंगे। तो ऐसी सूरत में आप लोग कंप्रेसर में ऑयल चार्ज कीजिए, लिमिटेड ऑयल चार्ज कीजिए, क्योंकि काफ़ी हद तक ऑयल इसमें मौजूद होता है। आप लिमिटेड ऑयल चार्ज कीजिए और बार-बार इसको चेक कीजिए, ताकि आपको पता चल जाए कि सेक्शन में जो बैक का परफॉर्मेंस था वो बिल्कुल ख़त्म हो गया कि नहीं।
तो इसको हम ऑयल चेंज करना भी आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से ऑयल चेंज किया जाता है। तो हमारे साथ बने रहिए और वीडियो को पूरा देखिए। क्लिप निकाल लीजिए, निकाल लो। अब आपको कंप्रेसर को ऑयल पिलाने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल उसका मेन डिस्चार्ज का जो पाइप है वो निकालना पड़ेगा। तो जैसे कि हम निकाल लें, करीब से बना, हाँ ये चीज़ है। अब इसके मेन डिस्चार्ज के पाइप को हम निकालेंगे ताकि हम यहाँ से इसको ऑयल फिलअप कर सकें। रोटरी कंप्रेसर को स्टार्ट करके आप ऑयल नहीं पिला सकते, आपको ऑफ पोजीशन पे ही ऑयल पिलाना पड़ेगा। ये देखें, माल को गर्म करके, बिल्कुल इजी है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आसानी से निकल आता है। ये इस तरीके से पाइप अलग हो जाएगा, देखें। अब हम यहाँ से ऑयल चार्ज करेंगे और आपको दिखाएंगे कि कितना ऑयल हम पिला रहे हैं और फिर बैक में क्या प्रॉब्लम में फ़र्क आया, हम वो चीज़ भी चेक करेंगे। इस तरीके की एक कीप आप अपने पास रख सकते हैं। जब कभी आपको कंप्रेसर को ऑयल पिलाना हो तो इस तरीके की कीप अपने पास रखिए ताकि कंप्रेसर को ऑयल पिलाने में आसानी हो। याद रखिए, रोटरी कंप्रेसर को ऑयल पिलाने के वक्त कंप्रेसर ऑफ होना चाहिए। कंप्रेसर ऑन होगा तो ऑयल नहीं लेगा, तो इसको ऑफ पोजीशन पे ऑयल पिलाया जाता है, जबकि पिस्टन कंप्रेसर जो होते हैं उनको ऑन करके ऑयल पिलाया जाता है। ये इसको हम ऑयल पिला रहे हैं। ये पूरा ऑयल इसको पिला दें। आपको अपना तकरीबन 200 ml तक ऑयल पिलाना पड़ता है, कभी 100 ml तक पिलाना पड़ता है, लेकिन लाजमी 200 ml तो पिला दिया कीजिए। क्योंकि 200 ml जब आप पिलाएंगे तो, क्योंकि इसकी वजह ये होती है, ऑयल में कमी इसलिए आती है जब हमारी रेफ्रिजरेंट जो होती है वो गैस रनिंग हो रही होती है तो उसके साथ पाइपों में रह जाता है काफ़ी हद तक ऑयल, जो बाद में ट्रिपिंग का प्रॉब्लम बनने लगता है। तो आप याद रखें कि जब भी ऐसा हो तो आप ऑयल लाजमी चेक करें, बैक लाजमी चेक करें, क्योंकि आप अगर चेक नहीं करेंगे तो कंप्रेसर ट्रिप होगा और आपको फिर समझ नहीं आएगा कि ट्रिप क्यों हो रहा है। ये पूरा ऑयल हमने पिला दिया। अब एक डिब्बी के बाद हम चेक करते हैं कि इसमें फ़र्क पड़ा कि नहीं पड़ा। अगर पड़ गया तो ठीक है, मज़ीद ऑयल डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर फ़र्क नहीं पड़ा तो इसके बाद हमको और भी ऑयल इसमें डालना पड़ेगा। तो हम ये चीज़ चेक कर लेते हैं। ये कंप्रेसर दोबारा ऑन हो चुका है, इधर देखा, मेरे को नहीं, इधर। अब ये एक साइड से सक कर रहा है तो सक्शन इसका महसूस हो रहा है। अब हमको ये चेक करना है कि ये बैक इसका ख़त्म हुआ कि नहीं। अगर ख़त्म हो गया तो फिर तो हमारा कंप्रेसर बेहतर वर्किंग करेगा। डिस्चार्ज को आपको फिर पकड़ लेना है। हुआ, हाँ। अब देखें, अब डिस्चार्ज को दिखा मेरे को। अब डिस्चार्ज का जो पाइप है उसको देखें, हम यहाँ से पुश करके देखेंगे। अब यहाँ से इसके प्रेशर को रोकेंगे और सेक्शन में चेक करेंगे बैक रुका है कि नहीं रुका। दोनों चीज़ें बंद कर। अब देखें, बिल्कुल अच्छे तरीके से बैक रुक चुका है, यानी जितना हमने ऑयल पिलाया ये इतना काफ़ी था। अब कंप्रेसर हमारा वेल परफॉर्म करेगा और आइंदा के लिए ये होगा कि ना ट्रिपिंग इश्यूज़ आएंगे इसके अंदर, ना बहुत ज़्यादा एम्पेयर ये बढ़ाएगा, क्योंकि सिर्फ यही वजह थी। अब आप देख सकते हैं कि डिस्चार्ज के ऊपर मैंने उंगली अभी भी रखी है, दिखाओ इधर। डिस्चार्ज के ऊपर मैंने उंगली अभी भी रखी है। अब मैं ये उंगली हटाऊँगा तो आपको बहुत ज़ोर से ब्लास्ट की तरह वॉइस सुनने में आएगा। ये देखें, अब मैंने इसमें से फिंगर हटा दी, लेकिन अब इसका बैक जो था वो बिल्कुल रुक चुका है। तो जब कभी ऐसा हो तो देखें, आप ऑयल थोड़ा सा पिलाएं, उसके बाद दोबारा चेक करें, फिर अगर थोड़ा सा ये बैक कर रहा है तो फिर ऑयल पिलाएं और फिर इसको दोबारा रीचेक करें। तो यही तरीका था कंप्रेसर को ऑयल पिलाने का। जब कभी आपका कंप्रेसर बैक मारे, जब कभी किसी भी स्प्लिट यूनिट का कंप्रेसर बैक मारे तो सबसे पहले, अगर मैं तो आपको एडवाइस देता हूँ कि जब आप रिपेयरिंग के लिए भी किसी यूनिट को खोलते हैं, चाहे अपने घर का ही एसी हो,
तो आप उसके आउटर को डायरेक्ट 2 तार कनेक्ट करके उसको चला लें। उसके बैक को चेक कर लें, अगर वो बैक मार रहा है तो उसको इस तरीके से ऑयल पिला लें। अगर वो बैक नहीं मार रहा है तो वेल इन आप इसको यूज़ कर सकते हैं। आप अपने घर पे वापस परफॉर्मेंस जिस तरह बेहतर होगी तो ही आपको कूलिंग मिलेगी, अगर उसकी परफॉर्मेंस बेहतर नहीं होगी तो आपको कूलिंग नहीं मिलेगी। तो ये छोटा सा एक टिप थी जो चेक करने का तरीका था, जिस तरह हम चेक करते हैं सारी चीज़ों को। तो आइंदा के लिए फिर किसी और वीडियो में कोई नई चीज़ के साथ आपके साथ डिस्कस करेंगे। ये छोटी सी ट्रिक थी जो मैंने आपको कोशिश की कि वीडियो की सूरत में आपको समझ में आ जाए। फिर भी अगर कुछ समझ नहीं आए तो बेधड़क होकर आप हमें कमेंट कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर भी डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप उसमें देख सकते हैं। और भी बहुत सारी वीडियो हम फ्यूचर में लाने वाले हैं, तो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करके रखें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारे चैनल की अपलोडेड वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे और आप लोग हर तरह से फ़ायदा उठा सकें। तो अब्दुल वाहिद को इजाज़त दीजिए, मिलता हूँ किसी और वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़, अल्लाह निगहबान।